बिजनौर जिले में गन्ने के बकाया भुगतान को लेकर जिले के किसान पिछले कई महीनों से लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं। गन्ने का भुगतान न होने के कारण जिले के किसान काफी नाराज हैं। इसी कड़ी में आज भारतीय किसान यूनियन के सैकड़ों किसानों ने रेल को रोककर रेलवे ट्रैक पर कब्जा कर लिया और गन्ने के बकाया भुगतान को लेकर जमकर प्रदर्शन किया। पड़ गई है। देखो, जब जिले के अंदर जिला अधिकारी के बुलाने से भुगतान तो बहुत दूर की बात, शुगर मिल के अधिकारी भी ना आते हों तो फिर कोई और रास्ता किसान के पास बचता नहीं। 2 जनवरी से लगातार चांदपुर तहसील में आंदोलन चल रहा है। हमारी लगातार प्रयास, आज 58 दिन हो गए, लगातार हमारा प्रयास ये था कि कोई जनता को परेशानी ना हो, इस तरह का कोई कदम उठाया ना जाए। 14 तारीख को जो हुई थी मीटिंग हमारी, उसमें 25 तारीख तक का आश्वासन भुगतान का दिया गया था। कल कमिश्नर साहब ने भी टाइट करा था, लेकिन कोई भुगतान की कोई उम्मीद कहीं नहीं जग रही। आज जिलाधिकारी महोदय ने मीटिंग के लिए बुलाया था, लेकिन उस मीटिंग में शुगर मिलों के अधिकारी आए भी नहीं। तो जब शुगर मिलों के अधिकारी, एक डीएम के बुलाने से शुगर मिलों के अधिकारी आ भी नहीं रहे, तो पैसे की क्या उम्मीद है। शुगर मिलों के अधिकारी आवेंगे, बात करेंगे, किसान के भुगतान पर जवाब देंगे। किसान का भुगतान होगा तो रेलवे ट्रैक खाली होगा, नहीं तो किसान यहाँ मरने के लिए बैठा। आज यही आंदोलन चलेगा और जनपद के अंदर 50 पॉइंट बनाए गए हैं। हर रेलवे स्टेशन पर किसान दिखाई देगा जनपद के अंदर, अगर इसका समाधान नहीं होता। हम मांग क्या है? मांग तो गन्ने के भुगतान की है, मांग ही ना बुझ, केवल जो दे रखा है न माल, उसे पैसे मांगने के लिए बैठे। आज जो ट्रेन रोक रखी है, कब तक कार्यक्रम? देखो राजवीर जी, पहली बात तो ये है कि क्या नाम, जब कोई शुगर मिल का अधिकारी डीएम के बुलाने से आ भी नहीं गया, तो पहली बात तो है वो शुगर मिलों के अधिकारी आम, उसके बाद अगली बात होगी। पहले शुगर मिलों के अधिकारी तो हम, या तो डीएम के अंदर इतनी ताकत नहीं है कि शुगर मिल बुलावे पर आ भी नहीं रही, तो ये शर्मिंदगी की बात है, इसलिए यहाँ आना पड़ा। तब तक ट्रेन रोक रहे होगे? बिल्कुल रोक रखी, यही बैठे।